सरकार सरकार बोलते हैं। इनको पूछिए गुजरात में इनके व्यापारी मित्रों का जो बंदरगाह है वह चरस गांजा अफीम उतरता है और अचानक गायब हो जाता है। ना सीबीआई, ना ईडी, ना इनकम टैक्स, ना पुलिस, कहीं कुछ नहीं होता है। गुजरात में लोग जेल से धमकी देते हैं। यूपी का चुनाव को बढ़ा दिया गया, वो इसलिए बढ़ा दिया गया कि वहां का मुख्यमंत्री को वहां प्रचार करने का जरूरत ना पड़े और यहां आके प्रचार करे। और ये लोग यहां आके प्रचार करते हैं और बुलडोजर में खड़ा होकर प्रचार करता है। अगर हम लोग का सरकार बना तो हम लोग कुछ नहीं, सिर्फ डोजर ही डोजर चलाएंगे और सबको खत्म कर देंगे।